जय हिंद साथियों, वेलकम टू प्लस ICS। मैं रॉकी स्वागत करता हूं प्रैक्टिस सेट नंबर 3 में। आइए हम लोग चलते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 3 का फर्स्ट क्वेश्चन में। क्या कह रहा, निम्नलिखित में से कौन सा विजयनगर साम्राज्य का अंतिम राजवंश था। हम लोग आगे जानते हैं कि विजयनगर साम्राज्य में कितने वंश थे, तो 4 वंश थे। 4 वंश थे। पहला वंश का नाम क्या था, संगम वंश। संगम वंश। दूसरा कौन से थे, सलूब वंश। सलूब वंश। तीसरा कौन से थे, तुलुव वंश। तुलुव वंश। और चौथा अराविडु वंश। अराविडु वंश। अराविडु वंश। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि अंतिम राजवंश कौन से थे, अराविडु वंश। आंसर हो जाएगा 4। और हम लोग विजयनगर साम्राज्य के बारे में जान सकते हैं कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी, तो 1336 में। किसके द्वारा, हरियर एवं बुक्का। हरियर एवं बुक्का द्वारा। इस समय दिल्ली पर शासन कौन कर रहा था, तो मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था उस समय। और हम लोग इसके बारे में जान सकते हैं कि इसकी राजधानी कहाँ थी, राजधानी हम्पी। अब विश्व धरोहर सूची यूनेस्को में इसे कब शामिल किया गया है, हम्पी को, तो 1986 में। और यूनेस्को द्वारा कब शामिल किया गया, 1986 में। ये कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है हम्पी, तो तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। और हम लोग जान सकते हैं कि विजयनगर साम्राज्य का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन सा था, तो कृष्णदेव राय। कौन, कृष्णदेव राय, जो तुलुव वंश के तीसरे राजवंश के थे। कौन, कृष्णदेव राय। कृष्णदेव राय। इन्हें आद्यभोज अभिनवभोज भी कहा जाता है। आद्यभोज या अभिनवभोज भी कहा जाता है। इसी के समय में अष्टदिग्गज रहते थे, इन्हीं के शासनकाल में रहते थे। और कृष्णदेव राय के बारे में, इन्हीं के समय डोमिंगो पायस। कौन, डोमिंगो पायस एवं बारबोसा भारत भ्रमण करने आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। 38वीं राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ किया जा रहा। 38वां राष्ट्रीय खेल आयोजन कहाँ किया जा रहा, तो उत्तराखंड में। कहाँ, तो उत्तराखंड में। हम लोग जानते हैं कि राष्ट्रीय खेल का जो 38वां राष्ट्रीय खेल है, इसका मस्कट क्या था, मस्कट क्या था, मौली क्या है दोस्तों, तो राजकीय पक्षी है उत्तराखंड का। यूटी का राजकीय पक्षी है, राजकीय पक्षी है। और हम लोग जान सकते हैं इसके बारे में, उत्तराखंड का सीएम कौन है अभी वर्तमान में, पुष्कर सिंह धामी। और हम लोग जान सकते हैं राज्यपाल कौन है, राज्यपाल गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन चलता है दोस्तों। निम्न में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है। हम लोग पहले समझते हैं कि सार्क का सदस्य है कौन कौन। सार्क का सदस्य नहीं बोल रहा है ऑप्शन क्वेश्चन में। पहले हम लोग जानते हैं कि सार्क का गठन कब हुआ था, तो 1885 में। कब, 1885 में। इसका मुख्यालय कहाँ है, मुख्यालय काठमांडू में। काठमांडू में है इसका मुख्यालय। कहाँ है, काठमांडू में। जो इसका जो भाषा है सार्क का, वो ज़्यादा आमतौर पर क्या बोला जाता है, इंग्लिश याद रखिएगा। और इसके बारे में हम लोग कितने सदस्य हैं, कितने 8 देश हैं, तो 8 देश हैं। 8 देश का नाम देखते हैं हम लोग दोस्तों। पहला कौन, भारत। और दूसरा पाकिस्तान। तीसरा अफगानिस्तान।
अफगानिस्तान, चौथा बांग्लादेश, पाँचवा नेपाल, छठा भूटान, श्रीलंका और आठवां हम लोग मालदीव। ये 8 राज्य सार्क के सदस्य है। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है दोस्तों कि नहीं है, कौन सा नहीं है, तो चाइना नहीं है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है। 8 सदस्य के नाम एक बार फिर से, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका और मालदीव। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में किस अधिनियम ने भारत में प्रांतीय शासन में द्वैध शासन की शुरुआत की थी? द्वैध शासन का जनक किसे कहते हैं दोस्तों, पहले हम लेकर समझते हैं। जनक किसे कहते हैं, तो कार्टियस को द्वैध शासन का जनक कहा जाता है। ये द्वैध शासन किस अधिनियम द्वारा, तो भारत सरकार अधिनियम 2019 के द्वारा लाया गया दोस्तों। लेकिन इसे हम लोग एक और नाम से जानते हैं, क्या चीज, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम, चेम्सफोर्ड अधिनियम के नाम से जानते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के नाम से जानते हैं। और हम लोग इसके बारे में जान सकते हैं, पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव जो हुआ था इन्हीं के समय हुआ था, प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली, प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली फर्स्ट बार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र, बाई यानी खाने वाला सोडा, सीधा याद रखिएगा। सोडियम कार्बोनेट बोले तो धोवन सोडा, और सोडियम बाई बोल दे तो खाने वाला सोडा, खाने वाला सोडा। तो इसका रासायनिक सूत्र पूछ रहा है, तो NaHCO3। और धोवन सोडा का क्या चीज हो जाता है, तो Na2CO3 इंटू 10H2O, क्या चीज, धोवन सोडा का। NaCl किसका होता है, नमक का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अन्य धर्मों में धर्मांतरी लोगों को पुनः हिंदू धर्म में परिवर्तन, जो अन्य धर्म से लोग थे उसे हिंदू धर्म में परिवर्तन के लिए एक शुद्धि आंदोलन चला था। तो किस संगठन द्वारा चलाया गया था शुद्धि आंदोलन, यही क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो आर्य समाज द्वारा चलाया गया था। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी दोस्तों, 1875 में। किसके द्वारा, दयानंद सरस्वती द्वारा, दयानंद सरस्वती द्वारा। हम लोग और देख सकते हैं ब्रह्म समाज 1828 में, किसके द्वारा, राजा राम मोहन राय द्वारा, राजा राम मोहन राय द्वारा। और हम लोग देख सकते हैं धर्म सभा की स्थापना, याद रखिएगा कि धर्म सभा ये हिंदू धर्म के विरोध में आए थे, समझे, क्या चाहिए, हिंदू धर्म के विरोध के लिए कौन लाए थे, राधाकांत देव ने 1830 में। सत्यशोधक समाज किसने, ज्योतिबा फुले, ये बहुत पूछा जाता है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की, ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। भारत की 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेशों की जनसंख्या सबसे कम है? केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या सबसे कम है कहाँ दोस्तों, तो लक्षद्वीप में। और बोले कि जनसंख्या घनत्व बोल दे तो घनत्व सबसे कम कहाँ, तो अंडमान निकोबार। जनसंख्या घनत्व बोले तो अंडमान निकोबार कहाँ है दोस्तों,
बंगाल की खाड़ी में, और लक्षद्वीप कहाँ है तो अरब सागर में, अरब सागर में। लक्षद्वीप क्या चीज, प्रवाल भित्ति से बना हुआ है, प्रवाल भित्ति द्वारा बना हुआ है। और ये पॉइंट याद रख सकते हैं। और हम लोग जान सकते हैं कि जनसंख्या घनत्व के बोल दे तो अंडमान निकोबार, लेकिन जनसंख्या के साथ साथ क्षेत्रफल बोल दे, केंद्र शासित प्रदेश में सबसे छोटा क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा राज्य है तो लक्षद्वीप। क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन है तो लक्षद्वीप, क्षेत्रफल में छोटा। और राज्य में बोल दे कि जनसंख्या घनत्व सबसे किसका है, सबसे अधिक है तो राज्य के देख लेते हैं दोस्तों। राज्य में देखते हैं दोस्तों, सबसे अधिक बोले जनसंख्या घनत्व तो अधिक घनत्व, जनसंख्या घनत्व किसका है तो बिहार का। और सबसे कम बोले तो अरुणाचल प्रदेश का। इतना याद रख करिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 10 डिग्री चैनल अलग करता है किसको किसको, 10 डिग्री चैनल अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है, किसको किसको, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को। और हम लोग जान सकते हैं कि अंडमान एवं म्यांमार को कौन अलग करता है तो कोको द्वीप, कोको द्वीप। भारत एवं श्रीलंका को पाक जल संधि। और हम लोग जैसे याद कर सकते हैं कि पड़ोसी देश भारत पाकिस्तान को कौन रेखा से अलग करते हैं तो रेड क्लिफ रेखा से। भारत अफगानिस्तान को कौन सा रेखा से तो ड्यूरैंड रेखा से। उसी तरीका से भारत एवं बांग्लादेश, ये हाल ही में पूछा हुआ क्वेश्चन है। भारत एवं बांग्लादेश 0 लाइन द्वारा भारत एवं बांग्लादेश अलग होता है। और हम लोग याद कर सकते हैं नीचे में 8 डिग्री चैनल और 9 डिग्री चैनल। 9 डिग्री चैनल किसको अलग करता है, 9 डिग्री चैनल भारत बोल सकते हैं, नहीं तो लक्षद्वीप और मिनिकॉय को कौन सा 9 डिग्री चैनल और 8 डिग्री चैनल मिनिकॉय और लक्षद्वीप और यहाँ मालदीव को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। याद रखिएगा एक बार फिर से, भारत बांग्लादेश 0 लाइन के द्वारा, भारत म्यांमार कोको द्वीप के द्वारा, भारत श्रीलंका पाक जल संधि द्वारा 9 डिग्री चैनल लक्षद्वीप एवं मिनिकॉय, 8 डिग्री चैनल मिनिकॉय और मालदीव, 10 डिग्री चैनल अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को। उसी तरीका से पाकिस्तान से क्या चीज रेड क्लिफ रेखा, उसी तरीका से अफगानिस्तान से जो रेखा है उसको क्या बोलते हैं ड्यूरैंड रेखा, और चाइना से जो रेखा है उसको बोलते हैं मैकमोहन रेखा, और बांग्लादेश से जो रेखा है उसको 0 लाइन रेखा। निम्नलिखित में से किसे लोकनायक कहा जाता है, लोकनायक किसे कहा जाता है तो जयप्रकाश नारायण को। लेकिन लोकमान्य बोले तो बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। बाल गंगाधर तिलक को वेरेंटॉल सिरोल ने एक बोला था कि भारतीय अशांति का जनक है। लिख सकते हैं भारतीय अशांति का जनक किसने कहा था तो सिरोल ने, वेरेंटॉल सिरोल ने। रविंद्रनाथ टैगोर को
गुरुदेव। और महात्मा गांधी को महात्मा भी इनको उपाधि में दिया गया, राष्ट्रपिता। और इन्हें अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? अर्धनंगा फकीर चर्चिल ने, विंस्टन चर्चिल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भारतीय संसद को संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? हम लोग सबसे पहले जानते हैं कि संयुक्त अधिवेशन बुलाता कौन है और संयुक्त अधिवेशन कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति बुलाता है। राष्ट्रपति बुलाता है, लेकिन अधिवेशन का अध्यक्षता कौन करता है? तो स्पीकर, लोकसभा का स्पीकर। और हम लोग इसमें जान सकते हैं कि लोकसभा का स्पीकर का वर्णन कौन सा अनुच्छेद में है? 93 में। चाहे लोकसभा का अध्यक्ष बोल सकते हैं इसको, चाहे 93 में। लोकसभा का अध्यक्ष या उपाध्यक्ष का चर्चा कितना में है? 93 में। उपराष्ट्रपति का चर्चा कितना? आर्टिकल 63 में। और राष्ट्रपति का चर्चा 52 में। नेक्स्ट क्वेश्चन। और हम लोग इसमें जान सकते हैं दोस्तों, संयुक्त अधिवेशन अभी तक 3 बार बुलाया जा चुका है भारत में। 3 बार संयुक्त अधिवेशन बुलाया गया। कब? जो याद रखिएगा, 1961 में पहला, दूसरा याद रखिएगा 1978 में, तीसरा याद रखिएगा 2002 में। 1961 में किस लिए आया था? दहेज प्रथा जो प्रतिबंध था उसके लिए। दहेज प्रथा प्रतिबंध विधेयक के लिए। दूसरा क्या था? पहला का क्या था? दहेज प्रथा प्रतिबंध विधेयक। दूसरा 1978 में बैंक सेवा आयोग विधेयक। और 2002 में आतंकवाद निरोध अधिनियम या विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अभी तक 3 बार याद रखिएगा संयुक्त अधिवेशन कब 1961 में, 1978 में और 2002 में संयुक्त अधिवेशन बुलाया कितने आर्टिकल के तहत जाता है? तो 108 के। और लोकसभा का जो स्पीकर है, लोकसभा के अध्यक्ष कौन सा आर्टिकल में वर्णित है? 93 में। और राज्यसभा का कितना में वर्णित है? तो 89 में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। राज्यसभा का सभापति का वर्णन कितने में है? तो 89 में। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या चीज बोल रहा है कि गौतम बुद्ध ने धर्मचक्र परिवर्तन कहाँ से प्रारंभ किया था? मतलब धर्मचक्र परिवर्तन मतलब पहला उपदेश कहाँ दिए थे? तो धर्मचक्र परिवर्तन का मतलब क्या कि पहला उपदेश कहाँ दिए थे? तो सारनाथ में। कहाँ? सारनाथ में। और अधिक बार उपदेश मतलब सर्वाधिक उपदेश, अधिक बार उपदेश कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में। बोध गया में इसे ज्ञान की प्राप्ति इन्हें हुई। किन्हें? बुद्ध भगवान को। कहाँ? पीपल के वृक्ष के नीचे। और वही पीपल के वृक्ष के नीचे जो हुआ वो बोधि वृक्ष को कटवाया किसने था? बोधि वृक्ष को कटवाया कौन था? शशांक ने। याद रख सकते हैं। और हम लोग बुद्ध भगवान के बारे में जान सकते हैं। इनका जन्म कब हुआ था? तो 563 ईसा पूर्व में। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? 483 ईसा पूर्व में। यह याद रख सकते हैं। और हम लोग इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था।
और इनके बारे में हम लोग जान सकते हैं। पिछले वीडियो में बताए थे कि गौतम बुद्ध ने गृह त्याग कब किए थे, उसमें वीडियो में क्वेश्चन था कि महावीर स्वामी ने कब किए थे, तो महावीर स्वामी ने 30 वर्ष, लेकिन गौतम बुद्ध ने गृह त्याग कब किए थे, गृह त्याग कब किए थे, 29 वर्ष की उम्र में, जिसे गृह त्याग की घटना को क्या बोलते हैं, महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण याद कीजिएगा दोस्तों। आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है दोस्तों। अगर इस वीडियो का PDF चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कीजिए। आशा करते हैं कि सीरीज अच्छी लग रही होगी। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।